मार्केट में नया बूमरैंग आया है और अभी तक मुझे ही नहीं पता। तो चलो आज पता चल चुका है और अभी मैं आप लोग को इसी शानदार से बूमरैंग को बनाना सिखाऊंगा। इस बूमरैंग की दो खास बातें हैं कि इसको बनाने के लिए सिर्फ एक पेपर की जरूरत पड़ेगी और इसे बनाने के लिए ग्लू और टेप का यूज नहीं करना है। मैं आप लोग को इस पेपर का साइज बता देता हूँ। यह है पूरे के पूरे 20 बाई 20 सेंटीमीटर का स्क्वायर पेपर। आप लोग को इस बूमरैंग को बनाने के लिए सिर्फ और सिर्फ मेरे दिखाए गए तरीके से इस पेपर को फोल्ड करना है। मैं आप लोग को हमेशा बोलता हूँ, आप लोग को ये देखने में हार्ड लग सकता है, लेकिन जब आप लोग एक एक स्टेप को एक एक बार करके फोल्ड करके बनाओगे तो ये आप लोग को बहुत ही आसानी से बन जाएगा। तो देखो ये तैयार है।